आप यूट्यूब यूज करते हैं? यूट्यूब तो मेरा चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब कर दीजिए, बढ़ जाएगा मेरा सब्सक्राइबर। मैं ये सब वीडियो बना के छोड़ता हूँ इसमें। बेरिंग खराब हो गया था। बेरिंग खराब हो गया? तो अभी तो जनवरी में फरवरी में डिलीवर हुआ है ये वॉशिंग मशीन। फरवरी कौन सा? 2020 में 21 में बिल चाहिए था। हाँ? बिल है तो हो जाएगा, वारंटी में हो जाएगा। अच्छा, और तो वो बिल नहीं है तो कितना पैसा लगेगा? बिल नहीं है तो उसका कंपनी का उसका 5,800 लगता है। 580 रुपया? 5,800 बेरिंग एंड गियर बॉक्स पूरा रिप्लेस हो जाएगा। हाँ ठीक है, आपके पास है तो लगा दीजिए। अभी नहीं है लेकिन आज तो चाहिए हमें ना। हाँ आज चाहिए हमें। हाँ कपड़ा धोना है ना। हाँ समझ होगा आज थोड़ा